कानों में डिफरेंट टाइप्स की साउंड्स आना, अलग अलग तरीके की आवाज़ों का अनुभव करना, जबकि वातावरण में आपके आसपास कोई भी आवाज़ नहीं हो रही है। ये एक मेडिकल प्रॉब्लम है और इसमें आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। मेडिकल लैंग्वेज में इस कंडीशन को हम टिनिटस कहते हैं। वैसे तो पेशेंट नॉर्मल रहता है, फिजिकल एज सच इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन उसको हर वक्त अपने कानों में अलग अलग प्रकार की ध्वनियाँ सुनती रहती हैं। टिनिटस की आज मैं 2 अहम मेडिसिन के बारे में बताऊंगी जो कि आपको इस कंडीशन से रिलीफ प्रोवाइड करेंगी और हो सकता है कि आप इस समस्या से बिल्कुल मुक्ति भी पा लें। पहली मेडिसिन है चिनिनम सल्फ। चिनिनम सल्फ 200 की 2-2 बूंदें दिन में 2 बार सुबह और शाम गर्म पानी में लेनी होंगी। लेकिन अगर आपको आवाज़ों के साथ साथ आपके कानों में दर्द भी है और कभी कभी डिस्चार्ज आता है, पानी जैसा डिस्चार्ज आ रहा है या थिक डिस्चार्ज आ रहा है जिससे कि आप बहुत अनईजी फील कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में लाइकोपोडियम 200 की 2-2 बूंदें दिन में 2 बार हल्के गर्म पानी में लेने से आपको इन आवाज़ों से मुक्ति मिलेगी। और मेरा चैनल इन्फॉर्मेटिव लगता है तो काइंडली शेयर करें और ऐसे ही अपना प्यार बढ़ाते रहें।